रहमान रहीम, आप देख रहे जेके न्यूज अपडेट का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। खालिद बशीर किरमानी के साथ इस वक्त की बड़ी और एक ब्रेकिंग न्यूज आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा, जो कि शुमाली कश्मीर कुपवाड़ा से निकलकर, जी हां नाज़रीन बने रहे हमारे साथ जेके न्यूज अपडेट में, आप तक पूरी तफसील पहुंचाने की कोशिश करूंगा। तेज हवाओं ने शुमाली कश्मीर के कुपवाड़ा हिस्सों में तबाही मचा दी। तेज हवा के बाहर छतें उखड़ गई, दरख्त उखड़ गए। इस दोपहर को तेज हवाओं ने शुमाली कश्मीर के मुख्तलिफ हिस्सों में बागात, रिहायशी मकानात, गाड़ियों और दरख्तों को उखड़ कर नुकसान पहुंचाया। पहुंचने वाली इत्तलात में बताया गया है कि कुपवाड़ा, हंदवाड़ा और मावर कलमाबाद हिस्सों के कई इलाकों में तेज हवाओं की वजह से दर्जनों रिहायशी मकानात को नुकसान पहुंचा है, जबकि दरख्त उखड़ गए। ताहम अभी तक किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं है। राजवार और मावर के इलाकों में तेज हवाओं ने मुतअद्दिद रिहायशी मकानों की छतों को नुकसान पहुंचाया। इस तरह संग्रामा, सोपोर, बारामूला और श्रीनगर की कुछ इलाकों में तेज आंधी के बायस छतें उखड़ गई और दरख्त जड़ से उखड़ गए। दरिया असना जब ये रिपोर्ट दर्ज की गई तो कुछ इलाकों में आंधी चल रही थी और पूरी तौर पर इस बात की तस्दीक नहीं हो सकी कि आया इन वाक़ात में कोई जख्मी हुआ है या नहीं। क्या कुछ रहेगी तफसील, बने रहे हमारे साथ बाकी खबरों के लिए और इस अपडेट के लिए जेके न्यूज़ अपडेट में। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।